बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना। आज राज्य में भयंकर वर्षा लघुचाप प्रभाव सक्रिय है मौसुमी। एसबू जिले में अतिरु अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। गंजाम नयगढ़ कंधमाल और बौद्ध में अति प्रबल वर्षा। राज्य में 10 तारिख जाए वर्षा लगी रहिबो। आज प्रबल वर्षा हेबाकु थिबा बेले आसंता काली ठारू अति प्रबल वर्षा हेबो अर्थात वर्षा बढ़िबो बोली पानीपाग विभाग सतर्क सूचना रे जारी करिछि। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुचंती आजिरो ताजा खबर। तेबे याकु नै कन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजिरो वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्वरु एई वीडियो को लाइक करे सहित अलगा संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे उत्तर ओडिशा और संलग्न दक्षिण झारखंड और गांगेय पश्चिमबंग उपरे गतकाली सकाळे एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछे। यार प्रभाव रे गतकाली ठारू राज्यर विभिन्न जिले में वर्षा आरंभ होइछे। तेबे विशेषकर गंजाम नयगढ़ कंधमाल पुरी बौद्ध आदि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होइथिबा एवं हेबाकु थिबा आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कुहा जाइछे। तेबे एथिसह कोरापुट रायगड़ा गजपति पुरी खोर्धा अनुगोल देवगढ़ संबलपुर सुंदरगढ़ और केन्दुझर किछि जिले में केतेक स्थान में प्रबल वर्षा होइछे। जुलाई आरंभरू राज्य में भल वर्षा जून में न्यूटिया वर्षा स्थिति भरणा करिबारे सहायक हेबो बोली आशा करा जाउछि। अपरपक्षे एही लघुचाप दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु को सक्रिय करिछे। वर्तमान मौसुमी ट्रफ लाइन कोट्टा गुना सिद्धि अंबिकापुर झारसुगुड़ा होई उत्तर ओडिशा और संलग्न दक्षिण झारखंड उपरे रहितबा लघुचाप बलय देई गति करुछे। या प्रभाव रे राज्य में मौसुमी सक्रिय होइछे। यह प्रभाव में आसंता 10 तारिख पर्यंत अर्थात बाहुड़ा यात्रा जाए वर्षा जारी रहिबो। तेबे आज ठारू राज्यर विभिन्न स्थान में मौसुमी जनित वर्षा आरंभ होइजिबो। आज गजपति गंजाम पुरी जगतसिंहपुर कटक ढेंकानाल बलांगीर बरगढ़ नुआपड़ा संबलपुर और अनुगुल आदि जिले में प्रबल वर्षा हेबो। सेहि भली आसंता काली मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर रायगड़ा कंधमाल कलाहांडी बौद्ध बलांगीर आदि जिले में एवं परदिन मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर रायगड़ा कंधमाल कलाहांडी बौद्ध और बलांगीर आदि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही है। तेबे 8 तारिख वर्षा धीरे धीरे वर्षार विस्तृति बढ़िबो एवं परिमाण बढ़िबो। तेबे नुआपड़ा नवरंगपुर कोरापुट कलाहांडी और मालकानगिरी आदि जिले में प्रबल अति भीषण वर्षा सहित राज्यर अनेक जिले में प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही है। तेबे राज्य को मौसुमीर आगमन चलित वर्ष विलंब होइथिले बेले जून मासरे मध्य न्यूटिया वर्षा रेकर्ड होइथिला। तेबे जून शेष सुधा राज्य में 40% न्यूटिया वर्षा होइथिबा रेकर्ड होइथिबा बेले जुलाईर प्रथम 4 दिन में एही न्यूटिया वर्षार 11% भरणा होई जाइछे।